जय हिंद दोस्तों। आज हम लोग हैंड टूल्स के अंतर्गत हथौड़ा का अगला सीरीज को बढ़ाते हुए देखेंगे कि हथौड़ा का जो एक भाग था हस्त टूल, उसके बारे में हम लोग पढ़ लिए हैं। हम लोग देखेंगे घन हथौड़ा यानी स्लेज हैमर। यानी हथौड़ा का हम लोग वजन के अनुसार दो भागों में बांटे थे। पहला जो था हस्त औजार यानी कि हैंड टूल्स यानी फिर हैंड हैमर, उसके अंतर्गत मेरा वजन के अनुसार 0.125 से लेकर 1.5 kg के अंतर्गत हस्त औजार को देखें, जिसमें से हम लोग बहुत प्रकार का टूल के बारे में पढ़ें। जिसमें से सब विशेष रूप से हम लोग जानें कि बॉल पिन हैमर क्या होता है, क्रॉस पिन हैमर क्या होता है, स्ट्रेट पिन हैमर क्या होता है, डबल पिन हथौड़ा क्या होता है, जमूरा हथौड़ा क्या होता है। ये सारा चीज़ के बारे में हम लोग जानें, जिसका वज़न जो है जनरली 0.125 से लेकर 1.5 kg के अंतर्गत ही था। अब हम लोग वज़न को बढ़ा करके ज़्यादा जिसका रहता है उसका हम लोग क्या यूज करते हैं उसके विषय में जानेंगे। तो उसका हम लोग बोलते हैं घन हथौड़ा यानी स्लेज हैमर, या फिर अपने लोकल लैंग्वेज में इसको हम लोग घाना बोलते हैं, जिसका प्रयोग जो है अधिकतर जो औजार वगैरह बनाता है उन लोग यूज किया जाता है। और उसको देखेंगे कहाँ कहाँ इसका विशेष रूप से औजार होता है, तैयार बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। अब इसमें देखते हैं कि कितना वजन रहता है। तो घन हथौड़ा में 2 kg से लेकर 10 kg तक इसका वज़न होता है। अब इसका वज़न 2 से 10 kg तक होता है। इसका वज़न और बनावट क्या होता है, तो बनावट में सेम टू सेम रहता है, कुछ विशेषता नहीं रहता है। इसे यहाँ पर भी फेस है और इसमें जो है दोनों तरफ जो है फेस रहता है, जिसको हम लोग आवश्यकता के अनुसार उसमें हम लोग हैमरिंग करके कोई भी चीज़ को बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर भी हैंडल है। हैंडल जो जनरली मेरा वज़न के अनुसार लकड़ी का होता है। उसके बाद जो मेरा ये पूरा सिस्टम बॉडी जो हुआ है, बॉडी मेरा जो मेटल का होता है, जिसका वज़न जो है हैंडल सहित 2 से लेकर 10 kg तक का होता है। अब इसका जो है घन हथौड़ा का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है सो देखते हैं। तो घन हथौड़ा का प्रयोग जो होता है भारी कार्यों में, यानी कि भारी कार्यों में वहाँ पर किया जाता है जहाँ पे भारी कार्यों में विशेष रूप से किया जाता है। भारी कार्यों में किए जाते हैं। अधिकतर क्या होता है लोकारी शॉप में धातु पीटने, यानी कि धातु को पीटने या फोर्ज करने जैसे कार्यों में स्लेज हथौड़ा का प्रयोग किया जाता है। फोर्ज का मतलब क्या होता है कि फोर्ज का मतलब हो गया कि कभी भी मेटल को अगर हम लोग गर्म करते हैं यानी कि हीट करते हैं, तो हीट करने के बाद जब उसको आकृति बदलना होता है तो उसको हम लोग हीट करके जो कभी भी अगर हम लोग कोई मेटल को बदलते हैं उसको फोर्जिंग के अंतर्गत जानते हैं। तो हम लोग हीट करके जो मेटल को हम लोग बदलते हैं और उसमें जो है हैमरिंग करने का जो प्रक्रिया होता है वह जनरली जो है स्लेज हैमर से ही किया जाता है। साथ ही साथ इसका प्रयोग जो है भारी चोट मारकर डाई द्वारा फ्लैट एंगल आदि काटने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। यानी कि इसको हम लोग भारी चोट यानी कि अधिक जोर लगा के कोई भी चीज़ को काटने में एंगल काट सकते हैं। या फिर इसका हम लोग जनरली यूज करते हैं जब छत का ढलाई होता है। छत का ढलाई के टाइम जो इसका प्रयोग हम लोग क्या करते हैं, जो रड होता है उस रड को काटने में इसका प्रयोग जनरली राजमिस्त्री करता है। अब इसमें हम लोग और आगे हम लोग जाएंगे इससे वो ज़्यादा काम। तो अब हम लोग देखेंगे क्या है शक्ति हैमर। शक्ति हैमर क्या होता है, पावर हैमर। पावर हैमर में क्या होता है, यह हथौड़ा का काफ़ी क्या होता है भारी होता है। यह क्या होता है भारी होता है। और भारी होने के साथ साथ जो है ना बड़ी जॉब यानी कि बड़ी जॉब्स को इसमें प्रयोग किया जाता है। और इस जनरली जो है मेरा वर्कशॉप में किया जाता है, यानी कि वर्कशॉप में किया जाता है। वर्कशॉप में क्या है, कोई भी जॉब को अगर बहुत मात्रा में अगर हमको बदलना होता है आकृति, तो उसको क्या करते हैं जॉब को पहले हीट करते हैं। हीट करने के बाद जो है उसको हम लोग इस जो हैमर होता है उस हैमर को हम लोग किसके मदद से चलाते हैं, तो मशीन के मदद से उसको चलाया जाता है। यानी कि मशीन के मदद से उस हथौड़ा को चलाया जाता है। वो आदमी जो है इसका मशीन से चलाया जाता है। स्वाभाविक इसका वज़न जो है 2 से 10 kg तक नहीं रहेगा, बल्कि उससे अधिक रहेगा। और इसको जो है ज़्यादा हार्ड वर्क में करने के लिए किया जाता है।
या अधिक जो है मात्रा कहाँ पे होता है, जहाँ पे उत्पादन जो है मास प्रोडक्शन में हो। उत्पादन जो है, उत्पादन मेरा क्या है, मास प्रोडक्शन। मास प्रोडक्शन के मतलब हो क्या है, एक ही साइज को, मास प्रोडक्शन मतलब एक ही साइज में ज़्यादा मात्रा में जिसका उत्पादन होता है, एक ही सेम साइज का जो जॉब है और ज़्यादा मात्रा में उत्पादन होता है, उसको मास प्रोडक्शन के अंतर्गत जानते हैं। तो ज़्यादातर अगर मेरा मशीन हैमर का यूज हम लोग मशीन हैमर बोले या शक्ति हैमर कहें, जो कि मशीन के द्वारा चलाया जाता है, मास प्रोडक्शन उत्पादन में किया जाता है, जो कि साधारण रूप से हम लोग देखेंगे क्या, तो हीट ट्रीटमेंट शॉप जो होता है, हीट ट्रीटमेंट शॉप जहाँ पे मेटल को हीट कर दिया जाता है और कंपोजिशन के अनुसार उसको हैमरिंग करके उसका आकृति बनाया जाता है। जैसे कि अगर कोई भी चीज़ को अगर मेरा फ्लैट बनाना है तो फ्लैट में क्या होता है कि फ्लैट में मेरा क्या है, सिंपल रूप से आकृति रहेगा, इसको गर्म कर देंगे, गर्म करने के बाद इधर भी हैमरिंग कर देंगे, यानी इससे हमको क्या है, मेरा 4 भुजा है वर्गाकार, यानी वर्गाकार क्रॉस सेक्शनल है, तो मेरा हमको षष्ठ भुजा का रूप में बना सकते हैं, सप्त भुजा के रूप में बना सकते हैं, यानी कि इसको हैमरिंग कर करके उसको आकृति बनाया जा सकता है। अब हम लोग आते हैं कि कोई भी टूल्स या मशीन को चलाने के लिए हमको अपना सावधानी के साथ साथ मशीन का सावधानी रहें, और साथ साथ वहाँ का जो माहौल को, टूल को, सबको बचाते हुए हमको क्या सावधानी रखना होगा, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो सावधानी में विशेष रूप से ध्यान देना ज़रूरी होता है, क्योंकि सावधानी हम लोग नहीं जानेंगे तो हम लोग कभी भी अप्रिय घटना घट सकता है, जो कि उसका भरपाई हमें ज़िंदगी भर भी नहीं कर पाएंगे। तो इस हिसाब से पहला चीज़ क्या करना है कि हथौड़ा का प्रयोग जो है हमको कार्य के अनुसार करना चाहिए, मतलब जैसा काम रहेगा, यानी काम के अनुसार जो है हम लोग हथौड़ा का चूज करेंगे। छोटा काम है तो हम लोग स्लेज हैमर का ज़रूरत नहीं है, हम लोग करेंगे हस्त औजार का टूल करेंगे। उसके बाद जो है विशेष रूप से आगे हम लोग देख रहे हैं